ब्लेड तैयार कर रहे हैं, देखो ग्राइंड कर रहे हैं। आप देख सकते हैं, मैं आपको क्लीन करके बताता हूँ। देखें, ये अभी इसकी धार लग रही है, तो बाद में हमने इसको इधर से ग्राइंड करना है। ये ब्लेड है, तो अभी इसका हम चेक कर रहे हैं, देख लें। इसका भी मैं साइज़ चेक करके बताता हूँ कितना साइज़ है। आजकल तो आपको पता है डिजिटल दौर है, इसमें हमें पता चल जाता है। अभी मेरा एक हाथ में कैमरा है, एक हाथ में सही पता नहीं चल रहा। तो पहले और ज़माना था, आजकल तो डिजिटल दौर है, देख लें। अभी ऑटो लगी हुई है, मशीन ग्राइंड कर रही है। पहले हम ये देखें, ये ब्लेड और भी पड़े हुए हैं। पहले हम इनको, ये देखो, ये इस्तेमाल हुए हुए हैं, जो निकले हुए हैं मशीन से, ये ऐसे पूरा टूट जाता है। जब ये टूटता है, इधर आते हैं हम निकाल के, फिर इसको हम ऐसे वेल्डिंग करते हैं। देखें, पूरा वेल्डिंग होता है, मोटा वेल्डिंग करते हैं 7018 से। उसके बाद फिर हम इसको पहले छोटा मशीन पे लेके जाते हैं, खराद मशीन पे। खराद मशीन पे हम इसको, हमने मोटर लगाया हुआ है, इधर मोटर लगा के इधर बांध के हम रफ पे करते हैं। उसके बाद हम फिर इस मशीन पे ले